तो हेलो व्यूअर्स, आज हमारे पास अभी जो डिवाइस है यह है Vivo Y22, एक नया स्मार्टफोन Vivo की तरफ से। ये Vivo Y22 डिवाइस में 50 मेगापिक्सल रियर कैमरा है, 5000 मिली एम्पियर बैटरी, 18 वाट फास्ट चार्जिंग सपोर्ट है और 6 GB रैम 128 GB रोम के साथ ये डिवाइस है। डिवाइस में और एक वेरिएंट है 4 GB 64 GB। और बॉक्स के अंदर ये Vivo Y22 स्मार्टफोन इस बॉक्स के अंदर हमें देखने को मिलता है। और ये जो फ़ोन है ये मेटावर्स ग्रीन कलर में मेरे पास है। इसके अलावा डिवाइस में ब्लैक कलर में भी ये डिवाइस मार्केट में अवेलेबल है। और डिवाइस के बॉक्स के अंदर हमें केस कवर देखने को मिल जाता है। फ़ोन के लिए यहाँ पे केस कवर प्रोवाइड कर दिया गया है। ये कुछ डॉक्यूमेंटेशन है Vivo की तरफ से बॉक्स के अंदर दिया गया है। और इन सभी चीज़ों के अलावा यहाँ पे हमें एक टाइप सी केबल देखने को मिलता है। बॉक्स के अंदर ये बेसिकली प्रोवाइड कर दिया गया है। और इसके अलावा यहाँ पे एक सिम इजेक्टर भी देखने को मिल रहा है। और इस सिम इजेक्टर के अलावा यहाँ पे एक अडाप्टर दिया गया है Vivo का, जिसका आउटपुट है 9 वोल्ट 2 एम्पियर। यहाँ पे देखिए और चलिए फ़ोन को देखते हैं। और ये रहा दोस्तों Vivo Y22 फ़ोन। बहुत बढ़िया लग रहा है ये फ़ोन। और मेटावर्स ग्रीन कलर में ये डिवाइस है। डिवाइस में ब्लू कलर में और एक ही स्मार्टफोन अवेलेबल है। और डिवाइस की डिस्प्ले यहाँ पे देखिए HD प्लस डिस्प्ले है 6.56 इंचेस का, 720x1600 पिक्सल्स के साथ में इस स्मार्टफोन की डिस्प्ले है। और डिवाइस में IPS एलसीडी दिया गया है वाटरप्रूफ स्क्रीन के साथ में। डिवाइस के अगर मैं परफॉर्मेंस के ऊपर बात करूँ, डिवाइस में 6 GB रैम है, 128 GB इंटरनल स्टोरेज, MediaTek Helio G85 एक पावरफुल प्रोसेसर डिवाइस में है। जो चिपसेट है MediaTek Helio G85 बहुत ही अच्छा है। डिवाइस में 5000 मिली एम्पियर बैटरी है, 18 वाट फास्ट चार्जिंग सपोर्ट दिया गया है। इसके अलावा इस स्मार्टफोन में जो यहाँ पे हमें बॉडी देखने को मिलता है वो पॉलीकार्बोनेट यानी प्लास्टिक बैक बॉडी यहाँ पे नजर आ रहा है। डिवाइस में 50+2 मेगापिक्सल डुअल रियर कैमरा दिया गया है और 8 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा देखने को मिलता है। और डिवाइस में जो यहाँ पे फिंगरप्रिंट स्कैनर देखने को मिलता है वो है पावर बटन के साथ में। पावर बटन के साथ में यहाँ पे फिंगरप्रिंट स्कैनर दिया गया है, साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट स्कैनर। और इसी Vivo Y22 स्मार्टफोन की जो इंडिया में प्राइस रखा गया है वो है 14,500 4GB 64GB वेरिएंट का। और 6GB 128GB वेरिएंट का प्राइस है 16,500।